हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो आज सुबह जैसे मैं सोकर उठी, नीचे आई, देखा तो ये कीड़ा ऐसे लटका हुआ था। फिर नाश्ता करने के बाद मैं गई खेतों में। मम्मी ने बोला थोड़ा सा अभी के लिए गाय के लिए घास लेके आ जा, और वहाँ पे देखा मैंने बंदर, जो कि पता नहीं कब से मुझे देख रहा था। और ये इतना ढीठ बंदर था, ये बिल्कुल भी हिलने का नाम नहीं ले रहा था। और जैसे ये बंदर यहाँ से भागा, फिर मुझे नीचे वाले खेत में दिखा काकड़। मुझे नहीं पता इसे हिंदी में क्या कहते हैं। मैंने घास, और साथ में ही हल्की हल्की बारिश की बूंदें गिरना भी शुरू हो गई थी। और इस घास को काटने की वजह से मेरे हाथ पे कुछ एलर्जी हो गई थी, क्योंकि ये घास थोड़ा सा नुकीला होता है। तो फिर घर आकर बनाया मैंने खाना। तो आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।